सो व्हाट्सअप गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक के जे गेमिंग। सो गाइस, आज की वीडियो में हम करने जा रहे हैं गेमिंग कीबोर्ड का रिव्यू, जिसकी कंपनी है हैवीवेट। सो गाइस, बिना किसी देरी के अपनी वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सो गाइस, आप इसकी बिल्ड क्वालिटी देख सकते हैं। इसकी जो बिल्ड क्वालिटी और कीज़ हैं वो बहुत अच्छी कीज़ हैं। गाइस, जब आप इसमें जो भी कोई टाइपिंग करते हैं तो इसमें आपको कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आती है। इसकी टाइपिंग जो है बहुत स्मूथली और ईजी, हल्की, आपको हल्की से आपके फोर्स में जो है की टाइपिंग हो जाती है। जो मैं इसका एक बैकवर्ड दिखा देता हूँ आपको। सो गाइस, ये अपने बैक साइड से कुछ ऐसा दिखता है। इसको बैक साइड दिखाने के बाद मैं आपको अभी इसकी की टेस्टिंग दिखा देता हूँ। जो है इसकी की टेस्टिंग जो है अभी देख ली होगी। अब सो गाइस, मैं इसकी जो है वायर भी जो है अच्छी क्वालिटी की है। सो गाइस, मैं अब आपको इसकी जो है आरजीबी इफेक्ट दिखा देता हूँ। सो गाइस, आप इसके आरजीबी इफेक्ट को देख लो। So guys, now you can see here the typing test. So guys, I hope that you liked the video.